से मैंने कुंभक थेरेपी स्टार्ट की है, तब से लेकर पूरा मेरा जो एसिडिटी का प्रॉब्लम है, गैस का प्रॉब्लम है, वो पूरी तरह से अभी खत्म होने को आ रहा है। और बीपी भी नॉर्मल स्टेज पे है। मेरा कॉन्फिडेंस लेवल पूरा डाउन हो गया था, लेकिन वो कॉन्फिडेंस लेवल फिर से बढ़ गया है कुंभक थेरेपी ज्वाइन करने के बाद। और बॉडी में भी बहुत सुधार आया है। और जो मेरी बाकी भी और कुछ आदतें थी, जो मतलब नींद नहीं आना है और नींद कम था, नींद वक्त पे नहीं आती थी, तो वो सब इशू मेरे खत्म हो गए हैं। और जैसे कि सबको आदत रहती है कराटे मारने की, वो तो मेरी पूरी बंद हो गई है।